दृष्टि आईएएस की डेली करंट न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। डेली करंट न्यूज में चर्चा का विषय है भारत का पहला वर्टिकल लिफ्ट रेलवे सी ब्रिज। देश का पहला वर्टिकल लिफ्ट रेलवे सी ब्रिज तमिलनाडु के रामेश्वरम में बनकर तैयार हो रहा है। इस ब्रिज को पंबन ब्रिज नाम दिया गया है। इंजीनियरिंग का चमत्कार यह पुल एक दोहरे ट्रैक वाला अत्याधुनिक पुल है। 2.07 किलोमीटर लंबे इस पुल के मार्च 2022 तक बनकर तैयार होने की संभावना है। यह पुल उन तीर्थ यात्रियों के लिए सहायक होगा जो रामेश्वरम और धनुषकोडी की यात्रा करना चाहते हैं। यह नया पुल 1914 में निर्मित पुराने पुल को प्रतिस्थापित कर पंबन द्वीप को मुख्य भारतीय भूमि से जोड़ेगा। आधुनिक तकनीक से बनने वाले इस पुल को समुद्री जहाजों को रास्ता देने के लिए मध्य भाग से ऊपर उठाया जा सकता है। इस पुल के निर्माण से तमिलनाडु के इस क्षेत्र में पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। इस पुल में 18.3 मीटर के 100 स्पैन और 63 मीटर का एक नेविगेशन स्पैन बनाया गया है। यह पुल एक इलेक्ट्रो-मैकेनिकल नियंत्रण प्रणाली से लैस होगा। यह ट्रेन नियंत्रण प्रणाली के साथ इंटरलॉक किया जाएगा जो निर्बाध रूप से कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए दृष्टि आईएएस इंग्लिश यूट्यूब चैनल।